अभी मैं सूरत के बॉम्बे मार्केट में आ चुका हूँ। यहाँ पे केमिकल वॉशिंग के लिए इंडोर खोला हुआ था, तो वही फिटिंग करने गए। तो वही फिटिंग के लिए जा रहा हूँ मैं। अभी देख सकते हैं मिक्सी ये 2.2 टन का एसी है, उसको मैं केमिकल वॉशिंग कर चुका हूँ मैं। और अभी उसको शॉप पे लगाने गया। देख सकते हैं अभी मैं शॉप से, तो सब ये सूट का मार्केट है, लहंगा सूट वगैरह जो जितने भी टेक्सटाइल मार्केट में यूज होता है वो उसका मार्केट का ऑफिस है। यहाँ पे अपने को ऐसे लगाने गए। देख सकते हैं फ्लिनट चेक कर रहा हूँ। फ्लिनट तो अभी तो कंप्लीट दिख रहा है मेरे को कि इस पर अभी चल जाएगा, तो इसके लिए अभी मैं इस पर ही टाइट करूँगा मैं। देख सकते हैं अभी वहाँ पे जो टेप निकाल दिया और मैंने ये टाइट करना चालू कर दिया। मैंने जो चुनी वाला फ्लिनट था लगा उस पर चल जाएगा, बट ज़्यादा टाइट करने की वजह से वो फ्लिनट फट गया। वो एक बार मैं चेक कर ही लेता हूँ चलेगा कि नहीं, लेकिन चलने जैसा था इसलिए मैं टाइट किया था मैं। कोई बात नहीं, फिलर फट गया तो मैं ट्यूबर कटिंग करके नवा फिलर बना लूँगा। मैंने 1 फ्लोर का फिलर नहीं बनाता हूँ, उसको गर्म कर हीट कर दिया मैं। हीट करने से क्या होता है वो सही थोड़ा हार्ड हो जाता है। और यहाँ पे ताला लॉक है। यहाँ पे कस्टमर बोला था पहले कि आधे घंटे पहले बोला भाई चाबी मंगा लो, तो अभी तो चाबी लेके आया। तो अभी जाली खोलेंगे वो। उसके बाद यहाँ पे मैं गैस को खोलूँगा। उसके बाद गैस चेक करके फिर इसको फिट ही कर दूँगा। देखो फालका खोलते भी कि यहाँ पे छिपकली निकलेगी। अभी ढक्कन खोला है, पर देखो छिपकली थी वो भागी। अभी काम के टाइम में ऐसा 1-2 हो ही जाता है वो। अभी मैंने गैस खोला, मैंने फ्लशिंग करना चालू कर दिया। अभी गैस खोल दिया, अंदर चेक करके उसको कंप्लीट कर दूँगा। यहाँ पे देख सकते हैं पानी का पाइप है, ये टूट गया, तो इसको मेरे को तोड़ के दूसरा पानी पाइप डाला हूँ मैं। लेके आया था मैं वो पानी का पाइप डालने का। यहाँ से भी पानी का लीकेज हो रहा था इसमें, तो भी देखो खींच के निकाला। इसको मैं निकाल दूँगा, दूसरा नवा पानी का पाइप डालूँगा। देख सकते हैं अभी मेरे अंदर काम कंप्लीट हो चुका है। वायरिंग वगैरह सब कर एसी भी चालू कर दिया हूँ मैं। बस पानी का काम करना बाकी है। अभी पानी पाइप देखो पानी भी गिर रहा है। बढ़िया जो ये पाइप है इसको मैं कटिंग करके फेंक दूँगा। ये पानी का पाइप भी जोड़ मार दिया। अभी जो होल जो तोड़ा था मैं वो पीओपी से देखो इसको मैं तो ढक रहा हूँ उसको मैं, कि बाद में कुछ चूहे वगैरह कुछ जाए ना, काले बोर्ड सर्किट में नुकसान होता है, चूहे चले जाते हो। देख सकते हो पानी भी कंप्लीट गिर रहा है अभी। तो अभी हम लोग का काम कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे ओनली फॉर इंडोर केमिकल वॉशिंग था, वही काम था, तो अभी इंडोर फिटिंग कर दिया हूँ मैं। जैसे देख सकते हैं यहाँ पे लहंगा का ये मार्केट है, तो सब लहंगा रखा हुआ है यहाँ पे ये। तो अभी टोटल काम पड़ चुका है मेरा। 20-25 मिनट अभी निकलता हूँ मैं यहाँ से। अभी मेरा काम कंप्लीट हो चुका है। अभी यहाँ से निकल रहा हूँ मैं। एक जगह 3 आउटडोर शिफ्टिंग करने का, तो अभी वहाँ पे जा रहा हूँ। कुछ शोरूम है, तो अभी आइडिया नहीं क्या काम है क्या नहीं। वहाँ पे जाके जाने के बाद ही पता चलेगा वहाँ पे।